Everyone, welcome on Europedia, and this video is related to the opportunities for students of humanities and social science in top universities in India, like IITs, IISCs, and even other some private top universities in certain areas which are highly job related areas of specialization, something like cognitive science, decision science, data science. You know, when we think of a GATE exam, we think of engineering students or maximum science students. Engineering students write GATE exam, and through the GATE exam, they aspire to get admission into top institutes like Indian Institute of Technologies, Indian Institute of Management, Indian Institute of Sciences, and many other top institutes in public and private sector. And similarly, science graduates, those who are M.Tech, those who are M.Sc. in Mathematics, in Computer Applications, in Chemistry, in Biotechnology, Physics, Biology, all these subjects, they also get admission in Masters like M.Tech courses or Ph.D. courses in IITs, IISCs and all. Very less awareness or information is available to the students related to Humanities and Social Science. For engineering and science students, one of the reasons why GATE they write more is it is not only related to higher educational courses, it is also related to jobs in public sector. You may be aware that students of science and engineering, they get jobs in IOCL, BPCL, HPCL and all these organizations. You know, HPCL is taking its separate exam now, but you know, there are so many jobs in public sectors through GATE exam. तो जॉब भी मिलता है, हायर एजुकेशन में मिलता है, इंडिया में भी मिलता है, बाहर भी मिलता है. बहुत कम लोगों को ये पता है कि गेट एग्जाम के थ्रू आपको टॉप वर्ल्ड की जो यूनिवर्सिटीज है वहां पे मास्टर्स प्रोग्राम के लिए भी अपॉर्चुनिटी मिलता है, जैसे टेक्निकल यूनिवर्सिटी म्यूनिक इन जर्मनी और सिंगापुर की यूनिवर्सिटीज, नेशनल यूनिवर्सिटी सिंगापुर एंड ऑल. सो दीज यूनिवर्सिटीज प्रोवाइड यू अपॉर्चुनिटी फॉर हायर एजुकेशन. नाउ यूरोपीडिया सो फार हैज मेंटर्ड स्टूडेंट फॉर इंजीनियरिंग. पोस्ट गेट काउंसलिंग हम लोग चलाते हैं, लार्जेस्ट पोस्ट गेट काउंसलिंग है, पेड मॉड्यूल है वो यूरोपीडिया का, एंड वो 4-5 साल से चला रहा है यूरोपीडिया, एंड थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स आर गेटिंग बेनिफिटेड थ्रू दैट. ये मार्च अप्रैल में आपका जितना भी एडमिशन सीजन होता है समर्स में आईआईटीज के अंदर, उसके लिए है फॉर इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स. आई थिंक 2 ईयर्स बैक वी स्टार्टेड इट फॉर साइंस स्टूडेंट्स ऑल्सो. साइंस स्टूडेंट्स जो हैं पोस्ट गेट काउंसलिंग उनके लिए स्टार्ट किया गया, और पिछले साल बहुत से साइंस स्टूडेंट्स आईआईटीज के अंदर गए. Mathematics, Physics, Chemistry, Biology, these students got opportunities. So Engineering, Architect, you know, and Science, Europedia has done. Last year, Europedia started exploring opportunities for students in global universities also. और हमने post-gate counseling को club कर दिया Europedia Global के Global Module के साथ. I mean, if some student wants to explore opportunities simultaneously in global universities, that can also be done. And also, without GATE also you can get into IITs. That Europedia was the first to tell students that you need not to have GATE score with you to get into IITs, IIT Jodhpur, IIT Hyderabad and other IITs, IIT Madras and all. Even without GATE you can enter self-sponsored programs hain. अगर आप सेल्फ स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम्स यूज करते हैं, अपना फीस उसमें ज्यादा होता है, 12-14 लाख रुपए का फीस होता है, तो यू कैन डू दैट. But when we thought of 12-14 lakh rupee fees, why not German universities? So Europedia started exploring those options. Or last year, बहुत सारे students जिनका video आप देख सकते हो, India abroad दोनों के लिए उन्होंने summers में options explore किया. So table पे ज़्यादा options आ जाएगा, and you can take a right decision. इस साल से 2024 से 2024 Europedia is going to open the domains for social science and humanities students. As you know, we are gradually growing. Gradually we are proceeding forward. It makes no sense कि आपको चीज start कर दो और उसमें आप effective ना हो. So unless until we have lot of information, thorough information about particular thing, we don't start it. So Europedia this year is starting the post-gate counseling modules for India and abroad. India में भी, abroad में भी. Post-gate इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि gate का exam होता है Feb में. और पोस्ट गेट मीन्स 15 फरवरी के बाद, रफली थर्ड लास्ट वीक ऑफ फेब में यूरोपीडिया अपना गेट काउंसलिंग मॉड्यूल लॉन्च करता है. वो पेड मॉड्यूल होता है. यूरोपीडिया इज द ओनली ऑर्गेनाइजेशन जो पेड मॉड्यूल लॉन्च करता है. ऐसे मॉड्यूल बहुत से ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च करती हैं फॉर्मेलिटी के लिए, लेकिन पेड मॉड्यूल जिसमें स्टूडेंट पैसा रखता है और स्टूडेंट्स को सर्विसेज मिलती है 6 महीने के लिए, वो ओनली यूरोपीडिया का है.
एंड यूरोपीडिया इज एक्सपर्ट इन दैट। इस बार यूरोपीडिया पोस्ट ग्रेड काउंसलिंग सोशल साइंसेज एंड ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट्स के लिए भी लॉन्च कर रहा है, और उसका रीजन है, उसका रीजन ये है कि ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस का स्टूडेंट्स जैसे साइकोलॉजी, इंग्लिश, इकोनॉमी, ऐसे जो ब्रांच के बच्चे हैं जो गेट लिख सकते हैं, मैं भी आपसे डिस्कस करूंगा, उनको भी गेट लिखने के बाद अपॉर्चुनिटीज पता हूं वेयर दे कैन गो, इन विच कोर्सेज दे कैन गो। आई गिव यू वन एग्जांपल, द कोर्स ऑफ कॉग्निटिव साइंस, कोर्स ऑफ डिसीजन साइंस, डेटा साइंस आर वंडरफुल कोर्सेज जिसमें आपको बहुत अच्छी जॉब्स लगती हैं एंड यू कैन परस्यू वेरी गुड करियर इन इंडिया एंड अब्रॉड। अब आपको हमारे चैनल पे लगातार वीडियोस मिलना स्टार्ट होंगे सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट्स के लिए, एंड ऑल ऑफ यू दोज हु आर राइटिंग गेट एग्जाम, विच एवर ब्रांच यू आर राइटिंग गेट एग्जाम, वीकली जो दो तीन वीडियो हमारे पब्लिश होंगे उनको जरूर देखना, बिकॉज राइटिंग गेट एंड गेटिंग गेट स्कोर, वेदर यू हैव हाई गेट स्कोर और लो गेट स्कोर और नो गेट स्कोर, यू शुड हैव ऑप्शंस इन योर पॉकेट, एंड राइट स्ट्रेटजी, राइट डायरेक्शन इज समथिंग विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अदरवाइज इट लीड्स टू ह्यूज लॉसेस, लॉसेस टू द स्केल ऑफ कपल ऑफ ईयर्स ऑफ वेस्टेज, डोंट डू दैट। इसलिए दो चार वीडियो जो हम पब्लिश करेंगे वीकली, हमें पता है अभी गेट एग्जाम आने वाला है, यू डोंट हैव मच टाइम टू वेस्ट ऑन यूट्यूब, बट ये जो दो तीन वीडियो आएंगे इनको जरूर देखना, सो दैट आपको आइडिया लगे कि मेरे किस डायरेक्शन में जाना है। प्लस अगर आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं और आपके फ्रेंड साइंस के हैं, ह्यूमैनिटीज के हैं, उनको भी ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करो, दैट कैन बी योर गिफ्ट फॉर योर फ्रेंड्स। अब मैं स्टार्ट करता हूं फ्रेंड्स, कॉग्निटिव साइंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये एक ऑनगोइंग ट्रेंड है, और ये कोई पर्टिकुलर ब्रांच से रिलेटेड नहीं है, ऐसा नहीं है कि सब कॉग्निटिव साइंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कॉग्निटिव साइंस बेसिकली इज अ डिसीजन साइंस और डेटा साइंस ओनली, सो ये आपका किसी पर्टिकुलर ब्रांच से रिलेटेड नहीं है, इट इज नॉट दैट इट इज रिलेटेड टू योर यू नो कंप्यूटर साइंस और समथिंग, इट इज फॉर ऑल ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग। अगर हम गेट पेपर की बात करें तो ये पेपर हमारे नॉर्मली अगर आप देखोगे YouTube के ऊपर तो आपके कुछ पेपर आएंगे, गेट पेपर एरोस्पेस के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, आर्किटेक्ट के लिए, उनके कोड आएंगे और कुछ पेपर आएंगे, इसमें तुम्हें देखेगा ज्यादातर इंजीनियरिंग और साइंस है, ह्यूमैनिटीज का है इसके अंदर, तो लोगों ने ह्यूमैनिटीज को कवर नहीं किया, एंड दैट इज अ रीजन यूरोपीडिया थॉट दैट देयर आर सो मेनी ह्यूमैनिटीज स्टूडेंट्स, दे कीप ऑन यू नो कॉन्टेक्टिंग अस के आप गेट के बारे में इतना इन्फॉर्मेशन देते हो लेकिन ह्यूमैनिटीज वालों को नहीं देते। एंड यू ऑल्सो नो दैट यूरोपीडिया टीम कीप्स ऑन गोइंग टू डिफरेंट कैंपसेज लाइक IITs एंड ऑल, एंड वी इंटरेक्ट विद द प्रोफेसर्स, देयर इज अ ह्यूमैनिटीज डिपार्टमेंट, एंड व्हेन वी इंटरेक्ट विद द प्रोफेसर्स ऑफ ह्यूमैनिटीज डिपार्टमेंट वी गेट टू नो कि इनकी तो इन्फॉर्मेशन नहीं है, वंडरफुल वर्क दीज गाइज आर डूइंग, ह्यूमैनिटीज के प्रोफेसर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन इन्फॉर्मेशन बाहर नहीं आ रही है, तो वी थॉट ऑफ व्हाई नॉट दिस। तो ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस का गेट का पेपर है XH जो पेपर है ह्यूमैनिटीज का, उसको हमने कवर करना स्टार्ट किया। सो चलते हैं फ्रेंड्स, ह्यूमैनिटीज वाले स्टूडेंट्स के पास ऑप्शंस क्या हैं, पहले तो ये समझ लो कि ये हैं वो आपके सब्जेक्ट्स जिनमें ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस का स्टूडेंट एग्जाम लिख सकता है, गेट का इकोनॉमिक्स, इंग्लिश, लिंग्विस्टिक, फिलोसॉफी, साइकोलॉजी, सोशोलॉजी, ये है। अब इसका डिटेल की क्राइटेरिया क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, इसमें जो मेरी कुलीग हैं, मेरी असिस्टेंट हैं गीता, शी विल टेल यू इन डिटेल, शी इज फ्रॉम साइकोलॉजी बैकग्राउंड, शी विल टेल यू इन डिटेल, शी कीप्स ऑन गोइंग विद अस इन डिफरेंट IIT, शी हैज लॉट ऑफ एक्सपोजर ऑफ दैट, तो शी विल टेल यू कि क्या इसकी क्वालिफिकेशन है, क्या इसकी रिक्वायरमेंट है, एंड हाउ यू कैन प्रोसीड फॉरवर्ड इन दैट। नाउ बिफोर आई गो फॉरवर्ड फ्रेंड्स, आप कोई भी IITs, कोई भी टॉप इंस्टीट्यूट का वेबसाइट ओपन करो, कोई भी टॉप इंस्टीट्यूट जो अच्छा इंस्टीट्यूट है, यू विल फाइंड सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज डिपार्टमेंट देयर। And I interacted with many professors that why a student of engineering should study humanities. And friends, as you also know that Europedia is also covering the implementation of National Education Policy 2020. We recently interacted with so many vice chancellors and you know they are being published, the videos are being published. So National Education Policy ke andar ye cheez likhi hai that if engineering students want to study economy, he should do that. He should do major, minor, those things are there. You understand? So ABC concept like credit bank concepts, के हम credit bank अपना जोड़ते जाएं. So tomorrow when I land up in the job market, मैं ये बोलूँ कि मैं एक mechanical engineer हूँ, लेकिन मेरे को economy का अच्छा knowledge है, मेरे पास credit है economics के. तो इसलिए economy department, English department, and who can deny the relevance of you know English subject or economy subject or these subjects like psychology? Industrial conflict को कैसे prevent करना है? Sir, मेरे को आता है psychology, मैंने पढ़ा है. कम्युनिकेशन विद इंटरनेशनल क्लाइंट्स, सर इंग्लिश मेजर मैंने किया है. इकोनॉमिक्स, आई वॉन्ट टू परस्यू करियर इन फाइनेंस. सो ह्यूमैनिटीज का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है,
एस्पेशली नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी उसको मानता है। और जैसे जैसे हम प्रोफेसर्स के इंटरेक्ट करते हैं, हमारा भी विजन खुलता है, हमें भी पता लगता है कि यस, ह्यूमैनिटी इज सच अ वंडरफुल सब्जेक्ट एंड इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, वी शुड कवर इट अप। सो यूरोपीडिया ने भी अपना डोमेन ओपन करके इसको कवर करना स्टार्ट किया। हर आईआईटीज में, हर डिपार्टमेंट में तुम्हें ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस नजर आएगा। नए आईआईटीज, पुराने आईआईटीज, सब में ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस डिपार्टमेंट है। सो फ्रेंड्स, चलते हैं ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस की तरफ। और सबसे पहला मेरा आज का वीडियो ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस के लिए, ये तो मैं डिक्लेयर कर चुका कि इस बार से हम 2024 से फरवरी एंड में पोस्ट ग्रेजुएट काउंसलिंग जब अनाउंस करेंगे तो वो ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस के लिए भी होगा अलॉन्ग विद इंजीनियरिंग एंड साइंस, और इंडिया एंड अब्रॉड दोनों के लिए होगा। इंडिया एंड अब्रॉड हम 2 साल से पूल कर रहे हैं और हमारे पास वो बहुत सा बच्चा अब उसी के लिए आ रहा है कि हमें अब्रॉड के लिए भी अपॉर्चुनिटीज बताओ। अगर मेरे टेबल पे 4 अपॉर्चुनिटीज इंडिया से हैं तो 4 बाहर से भी रहे। एक और बात, गेट ओनली 15% बच्चा क्वालिफाई करता है, 85% बच्चा गेट क्वालिफाई नहीं कर पाता, वन रीजन और द अदर। तो वो 85% बच्चा भी कहीं ना कहीं अच्छी यूनिवर्सिटी में जाना चाहता है। और इंसिडेंटली हो क्या रहा है कि जो IITs हैं वो नॉर्मली 200 QS रैंकिंग के नीचे आते हैं। इस बार IIT बॉम्बे 149 QS रैंकिंग पे है, उसके बाद IIT दिल्ली 197 है आई थिंक, बट मान के चलो IITs 200 के नीचे होते हैं। ऐसा बहुत सा बच्चा है जो गेट क्वालिफाई नहीं कर पाया लेकिन उसको QS रैंकिंग पहले 50 में से यूनिवर्सिटीज मिली है। बहुत सा बच्चा ऐसा, अब वीडियो पब्लिश किए हुए हमने, उनको आप सुनते जाओ, मैंने लास्ट वीक भी एक वीडियो पब्लिश किया है। सो यू लिसन टू दैट। सो इफ यू आर इन दैट कैटेगरी, लाइक ओके मैंने गेट लिखा लेकिन नहीं क्लिक हुआ, डोंट वेस्ट योर इयर्स, गो इन द बेटर प्लेस। यू नो आई वाज हैविंग वन ऑफ माय फ्रेंड्स, ही वाज एस्पायरिंग अ लॉट फॉर सिविल सर्विसेज, नहीं हुआ उसका। फिर उससे पूछा गया कि तू अब क्या करेगा, बोला मैं अब सिविल सर्विसेज का बॉस बनूंगा, आई विल नॉट वर्क अंडर देम, मैं उनका भी बॉस बनूंगा। कैसे? आई एंटर इनटू पॉलिटिक्स एंड आई टेल यू ऑनेस्टली, नो दैट गाय इज वर्किंग इन अ पॉलिटिकल पार्टी, इज अ political party and he's last some 5-7 years back he worked as a member of legislative assembly, so obviously wo ho gaya, so politics mein chala gaya. To aapko agar gate nahi qualify ho to think of ki main gate se jo mere ko university milta hai I'll get better university than that, why not? So that is the purpose of this entire thing. Cognitive science hai kya? Cognitive science hai बेसिकली कॉग्निटिव माइंड से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, माइंड से रिलेटेड उसको बोलते हैं, थिंकिंग माइंड एंड ऑल दिस कॉन्सेप्ट्स। इसको साइकोलॉजी, लिंग्विस्टिक, फिलोसॉफी, कंप्यूटर साइंस, न्यूरोसाइंस, मैथमेटिक्स के साथ जोड़ के देखा जाता है, दैट व्हाटएवर योर माइंड। एंड आई नो साइकोलॉजी इज अ साइंस, इट इज नॉट आर्ट सब्जेक्ट, इट इज सपोज्ड टू बी साइंस, दैट मींस देयर आर एक्सपेरिमेंट्स, थ्रू एक्सपेरिमेंट्स यू हैव अ डेटा, यू टेक द डेटा, यू कंडक्ट द एक्सपेरिमेंट्स, यू कंडक्ट द सर्वेज, एवरीथिंग यू डू एंड देन यू रीच सम डिसीजन। So, cognitive science उसी से related domain है, तो जो भी humanities वाले students हैं अलग अलग domain के वो cognitive science में जा सकते हैं। philosophy वाले students, anthropology, computer science, neuroscience, psychology, अलग अलग linguistics, all these students can go into this. So, humanities and social sciences are best opportunities क्या हैं जिसमें jobs बहुत अच्छी हैं, मैं बोलूंगा cognitive science। और cognitive science भी हर IIT के अंदर है एंड वो बहुत अच्छी domains, बहुत अच्छी jobs तुम्हें offer कर सकता है। लिंग्विस्टिक, कंप्यूटर साइंस, साइकोलॉजी, न्यूरोसाइंस, कॉग्निटिव साइंस, ग्रेजुएट्स कैन वर्क इन ऑल दीज डोमेन्स। और बहुत सी इंडस्ट्रियल जॉब्स ओपन हो रही हैं, खासकर जब हम आज बात करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, रीजनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, तो कॉग्निटिव साइंस बहुत क्रूशियल रोल इसमें प्ले करने वाला है इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कुछ एप्लीकेशंस मैंने यहाँ मेंशन की हैं, हेल्थ केयर में ले लो, मार्केटिंग में ले लो, एजुकेशन में ले लो, लाइफस्टाइल में ले लो, आप मोबिलिटी के प्रोडक्ट डिजाइन के अंदर ले लो, फ्रेंड्स ये सारे के सारा तुम्हारा जो है ये एप्लीकेशन है कॉग्निटिव साइंस का। स्लाइड को रोको और देखो तुम्हें कहाँ पे कौन सी चीज फिट होती है एंड आई एम वेरी श्योर यू कैन डू गुड इन दिस। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है इन चीजों में जाने के लिए, अगर हम IIT कानपुर की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया कि हर IIT के अंदर कॉग्निटिव साइंस है, MS इन कॉग्निटिव साइंस कैन बी डन। जैसे मैं आपको बताया कि इसका डिटेल आपको गीता प्रोवाइड करेंगी, गीता ह्यूमैनिटीज वाले स्टूडेंट्स के लिए मेंटरिंग करेंगी, अलग अलग IITs में कौन कौन से कोर्सेज आप ले सकते हैं। MS इन कॉग्निटिव साइंस में अगर आपको जाना है, आपका गेट, CSIR, JRF, नेट होना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। 3 साल का आपके पास MS प्रोग्राम है IIT कानपुर के अंदर, और उसमें अगर आपका अगर आपका 8 CGPA से ऊपर है और अगर आपका गेट स्कोर वगैरह है, ये उसकी क्राइटेरिया है। 3 साल का BA, BSc डिग्री अगर आपके पास, फिलोसॉफी, एंथ्रोपोलॉजी, साइकोलॉजी,
इन सब्जेक्ट्स में अगर आपके पास है और 60% आई थिंक 60% और 6 CGPA नॉट 8 CGPA, दिस इज डिफरेंट. इफ यू आर ग्रेजुएट फ्रॉम IIT देन यू कैन डायरेक्टली गो इनटू दिस. 60% आपका है और अगर आपने गेट क्वालिफाई कर रखा है इन डोमेन्स के अंदर या आपने ये चीजें क्वालिफाई कर रखी हैं तो आपको एडमिशन इसमें मिल जाएगा MS प्रोग्राम के अंदर. सिमिलरली देयर इज अ IIT दिल्ली में MSc इन कॉग्निटिव साइंस प्रोग्राम है और वो 2 साल का प्रोग्राम है MSc इन कॉग्निटिव साइंस. एंड बोथ फॉर एकेडमिया एंड इंडस्ट्री यू विल गेट रेडी. सो मैंने आपको बताया कि MS प्रोग्राम इन कॉग्निटिव साइंस विच ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस स्टूडेंट्स कैन गो दैट इज इन एवरी IIT. IIT कानपुर हमने देखा, IIT दिल्ली हमने देखा एंड देन देयर इज यू नो दिस बेसिकली आई मीन बैकग्राउंड क्या होता है, एक छोटा सा स्टैटिस्टिक्स है. ग्रेजुएट्स जो MSc बैच में IIT दिल्ली में उनका ये बैकग्राउंड है. कुछ इंजीनियरिंग मैकेनिकल एंड सिविल इंजीनियरिंग से हैं, कंप्यूटर साइंस से हैं, इलेक्ट्रिकल से हैं, लिंग्विस्टिक से हैं, मैथमेटिक्स से हैं, साइकोलॉजी से हैं, सारी डोमेन्स में से लोग हैं. लेकिन मेरे को लगता है ह्यूमैनिटीज वाले स्टूडेंट्स को बहुत कम आइडिया है इन चीज़ों का एंड दैट इज अ रीजन यूरोपीडिया इज स्टेपिंग इन. यूरोपीडिया इज गोइंग टू स्प्रेड लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन अबाउट दिस. सिमिलरली नाउ फ्रेंड्स लैब के बारे में अगर बात करें तो डिपार्टमेंट ऑफ ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस के पास है बिहेवियरल एंड कॉग्निटिव साइंस लैब. ये सारी के सारा उनके अंदर फैसिलिटीज हैं और मैंने IIT दिल्ली का लैब खुद विजिट किया है, लिंग्विस्टिक लैब जो उनका था, वंडरफुल लैब है. कुछ हमारे भी वहाँ पे होते थे लिंग्विस्टिक, आई थिंक इंग्लिश एज अ सब्जेक्ट होता था जिसको हम भी पढ़ते थे, तो इंग्लिश सब्जेक्ट को कम्युनिकेशन एंड रिटेंशन उसके हिसाब से एक लिंग्विस्टिक लैब है IIT दिल्ली की, मैंने विजिट की है. बहुत ही हाईटेक लैब है, बहुत अच्छी लैब है, काफी कुछ उसमें आप सीख सकते हैं. तो दिस ऑल आर द फैसिलिटीज. इसको थोड़ा सा पढ़ेंगे आप. कॉग्निटिव साइंस IIT दिल्ली ने क्यों स्टार्ट किया था, क्या पर्पस है इसका, और पर्पस इसका ऑब्जेक्टिव मेनली क्या है कि स्टूडेंट्स को इंडस्ट्रीज के लिए तैयार करना और रोबोटिक्स, स्मार्ट सॉफ्टवेयर इन सब चीजों के लिए स्टूडेंट्स जाए. और आज की डेट में इवन मैनेजमेंट जो है वो आपका बहुत ही एक साइंटिफिक डोमेन है, उसमें भी आप ह्यूमैनिटीज वाले स्टूडेंट्स के लिए अपॉर्चुनिटीज हैं. सो फ्रेंड्स दिस इज कॉग्निटिव साइंस प्रोग्राम एंड प्लेसमेंट अगर देखा जाए, कॉग्निटिव साइंस का प्लेसमेंट वो भी उन्होंने प्रोवाइड कर रखा है ह्यूमैनिटीज डोमेन से. तो ये है सारे का सारा ह्यूमैनिटीज का आपका डिटेल ऑफ IIT दिल्ली, कौन कौन से कोर्सेज ऑफर करता है एंड ऑल दीज थिंग्स, कौन कौन से कोर्सेज, इसकी लिस्ट आप एक बार रोक के इसको थोड़ा देखना इसमें क्या लिस्ट है. तो आप यहां से चूज करते हो टॉपिक्स एंड यू गो फॉरवर्ड फॉर दैट. सारे का सारा आपको डोमेन जो है वो रिसर्च एंड एकेडमिया एंड इंडस्ट्री के लिए प्रिपेयर करता है. जब भी आप किसी कोर्स को ज्वाइन करें तो यू शुड नो व्हाट इज द प्रोफाइल ऑफ द फैकल्टी. सम पीपल आर यू नो टॉप इंस्टीट्यूट्स में प्रोफेसर्स आर फ्रॉम वेरी डाइवर्स बैकग्राउंड लाइक सुमित अग्रवाल, मशीन लर्निंग, लैंग्वेज प्रोसेसिंग एंड एक्विजिशन, कॉग्निटिव एंड न्यूरल रिप्रेजेंटेशंस, यू नो प्रीथा चंद्रा, शी इज थ्योरेटिकल लिंग्विस्टिक, पॉलिटिक्स ऑफ लैंग्वेज, राइट, एंड देन समर हुसैन, ह्यूमन सेंटेंस प्रोसेसिंग, नेचुरल लैंग्वेज मॉडलिंग, नेचुरल लैंग्वेज पार्सिंग, सो ऑल दीज थिंग्स, यू नो पॉजिटिव साइकोलॉजी. आप इनका एक बार प्रोफाइल देखना प्रोफेसर्स का, आप आइडेंटिफाई करेंगे अपने साथ और ये देखेंगे कि इन लोगों ने फिर उसके बाद क्वालिफिकेशन क्या अटेन किया है. ग्रेजुएशन लेवल तक आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो आपने किया था वैसे ही इन्होंने भी किया था. उसके बाद इन्होंने मास्टर्स, PhD टॉप यूनिवर्सिटी से की है और किस फील्ड में लोग काम कर रहे हैं, दैट ऑल्सो यू शुड वेरी क्लियरली सी. डिपार्टमेंट ऑफ कॉग्निटिव एंड ब्रेन साइंस, ये कहाँ पे आ गए हम, IIT गांधीनगर में आ गए. ये है भाई साहब डिपार्टमेंट ऑफ कॉग्निटिव एंड ब्रेन साइंस IIT गांधीनगर. और IIT गांधीनगर में आप जानते हैं यूरोपीडिया ने IIT गांधीनगर वॉज द फर्स्ट इंस्टीट्यूट विच वी डिड एकेडमिक प्रोफाइलिंग ऑफ दैट. सो MSc इन कॉग्निटिव एंड ब्रेन साइंस यहाँ पे मिलता है और जिन स्टूडेंट्स का बैचलर डिग्री है, BA, BSc, BTech, BCom, MBBS कोई भी, और 55% जिनका CGPA है वो लोग इस कोर्स को परस्यू कर सकते हैं, ये इसमें है. और यस मैं दिखाना चाहता था आपको कुछ प्रोफेसर्स का प्रोफाइल, जैसे मीरा मैरी सनी एसोसिएट प्रोफेसर है यहाँ पे IIT गांधीनगर में. PhD इन्होंने कहाँ से किया है, MA इन्होंने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से किया है, BA इन्होंने महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी से किया है. आप प्रोफाइल देखोगे आपको लगेगा कि हाँ
बीए तक, एमए तक, मैं भी महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी से हूँ, मैं भी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की एमए हूँ, उसके बाद मीरा ने कैसा प्रोफाइल लिया और कैसे इनका एकेडमिक करियर आईआईटी गांधीनगर की प्रोफेसर कैसे बन गई? सो आफ्टर डूइंग एमए फ्रॉम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी हाउ कैन आई बिकम प्रोफेसर इन आईआईटी? उसके लिए आप इनका प्रोफाइल देखो। बस क्या है, आपको एक फील्ड में काम करना है और इनका फील्ड है विजुअल अटेंशन, अटेंशन कैप्चर, दैट इज अ रिसर्च एरिया फॉर दैट, इस डायरेक्शन में इनको आगे जाना है। उसी तरीके से लेस्ली लेजर, इफ आई एम प्रोनाउंसिंग प्रॉपरली, शी इज यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास से इन्होंने एमएससी किया है, लॉयला कॉलेज से बीएससी किया है, न्यूरो साइंस में काम कर रहे हैं, अब ये भी वहीं पे प्रोफेसर हैं। सिमिलरली कृष्णा प्रसाद, उन्होंने पीएचडी कॉग्निटिव न्यूरो साइंस में किया है, न्यूरो साइंस एंड डिसीजन मेकिंग में किया है, दिस इज व्हाट ही हैज डन। एंड देन व्हेन यू गो टू आईआईटी खड़गपुर, कॉग्निटिव साइंस लैब आईआईटी खड़गपुर, इसको भी थोड़ा दो देखो, इसमें क्या क्या फैसिलिटीज हैं, हाउ इट इज डन। एंड ह्यूमैनिटी सोशल साइंस रिसर्च लैब्स कौन कौन सी हैं आईआईटी खड़गपुर के अंदर, तो आपको देखिएगा हर फील्ड से रिलेटेड, इकोनॉमिक्स की भी लैब होती है, कंप्यूटर के जैसे लैंग्वेज की भी लैब होती है, सो दो दीज लैब्स आर देयर, और कौन कौन से प्रोजेक्ट्स प्रेजेंटली चल रहे हैं विच यू कैन थिंक ऑफ गोइंग एंड डूइंग। आईआईटी मद्रास ऑल्सो देर इज आरबीसी, डीएसएआई, रॉबर्ट बॉश सेंटर फॉर डेटा साइंस एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, एंड नीडलेस टू से वंडरफुल अपॉर्चुनिटीज इसमें आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आई बिलीव नाउ आफ्टर लिसनिंग टू दिस माई वीडियो आपको थोड़ा सा आइडिया लगा होगा दैट इफ यू आर फ्रॉम सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड, देन राइटिंग गेट इन ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंस, आपके पास जो हमने बोला कि एच एच एक्स एक गेट का कोड है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज हैं अलग अलग इंस्टीट्यूट्स के अंदर, और अच्छा करियर अगर आप चाहते हैं, आप काउंसलिंग लेनी चाहिए आपको यूरोपीडिया के मेंटर से, वो आपको गाइड करेंगे, बहुत सी वीडियोस हम और पब्लिश करेंगे ह्यूमैनिटीज के बच्चों के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हैं इंडिया एंड अब्रॉड यूनिवर्सिटीज में, एंड वी विल एक्सप्लोर ऑल ऑफ दीज। ऑल द वेरी बेस्ट, आई विल कीप ऑन पॉपिंग अप टेलिंग यू मोर इन्फॉर्मेशन, थैंक यू।